हाय दोस्तों, आराध्या एजुकेशन पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं आपको ले चलती हूँ यूनिट 2 की तरफ, जो कि साउंड ऑफ ए है। तो बच्चों मेरे साथ साथ बोलेंगे आप लोग भी। CAT कैट, MAN मैन, CAP कैप, MAT मैट, VAN वैन, FAN फैन, CAR कार, TAP टैप, RAT रैट। दोबारा से हम इसी को दोहराएंगे। रिपीटेड अगेन। TAP टैप, MAP मैप, CAR कार, RAT रैट, VAN वैन, CAP कैप, MAT मैट, JAM जैम, MAN मैन, CAN कैन, PAN पेन। थैंक यू। मेरे चैनल पे बने रहने के लिए दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।